आप सभी का स्वागत है। हरिद्वार में आबादी वाले इलाके में हाथियों के झुंड के घुसने का एक वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि ये वीडियो मातृ सदन आश्रम का है, जहां से हाथियों का झुंड गुजरता दिखा है। हाथियों के इस तरह आबादी वाले क्षेत्र में पहुंचने से स्थानीय लोग काफी दहशत में हैं। लोगों का कहना है कि जंगली हाथी अक्सर हरिद्वार रेंज स्थित मातृ सदन आश्रम से लगते जंगल के रास्ते आबादी वाले क्षेत्र में प्रवेश करते हैं। रात भर फसलों को रौंदकर सुबह जंगल की तरफ लौट जाते हैं और गांव वालों का ये भी कहना है कि वो अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि वन विभाग को इस मामले में जल्द से जल्द संज्ञान लेना चाहिए। और स्वरूप पूरी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। स्वरूप, जिस तरह से हाथियों का ये आतंक दिख रहा है, जगह जगह जा रहे हैं, फसलें बर्बाद कर रहे हैं, क्या वन विभाग की कोई कार्रवाई इस पर? देखिए, निश्चित तौर पर पूजा, अगर हम बात करें वन्य जीवों के आतंक की, तो हरिद्वार जो है एक गढ़ बन चुका है और पिछले कुछ सालों से लगातार अगर गुलदारों की बात करें और हाथियों की बात करें तो एक किस्सा बदस्तूर जारी है। और आज की जो सुबह से ही जो वीडियो वायरल हुआ है वो हरिद्वार वन प्रभाग के हरिद्वार रेंज का है। यहाँ एक मातृ सदन आश्रम है, उसी के सामने से जो है ये हाथी गुजरते हुए जो है लोगों ने अपने कैमरे में कैद किया था। इस क्षेत्र की हम बात करें तो लक्सर पट्टी और हरिद्वार पट्टी का ये मिलान क्षेत्र है और इस क्षेत्र में पिछले कई वर्षों से जो है हरिद्वार वन प्रभाग से गंगा पार कर हाथी आते हैं और आबादी में आकर जो है फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं और ये सिलसिला बदस्तूर जारी है। और अब जो हम शीतकाल की बात करें तो ये जो वक्त होता है ये बेहद ही खतरनाक होता है, क्योंकि इस दौरान जो है गंगा तटीय क्षेत्रों में कोहरा होता है और ऐसे में हाथियों का लगातार आबादी में आना किसी बड़े संकट को भी दस्तक दे सकता है। जी स्वरूप, वहाँ के लोगों का, वहाँ के स्थानीय निवासियों का क्या कुछ कहना है? निश्चित ही उनके अंदर एक दहशत पैदा हो जाती होगी जब इस तरह के वन्यजीव यहाँ पर आते होंगे। तो निश्चित तौर पर अगर हम हाथियों की बात करें तो पिछले कई वर्षों से लगातार जो है इस तरह की गतिविधियां यहाँ देखी गई हैं और हर महीने कुछ न कुछ जो है गंगा पार कर हाथी आते हैं और फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। इसको लेकर लोगों ने तमाम प्रयास भी किए, कई बार आंदोलन भी किए, लेकिन जो एक हल निकलना चाहिए था वो आज तक नहीं निकल पाया। क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि ये जो क्षेत्र है ये पूरा गंगा तटीय क्षेत्र है। ऐसे में जो है हर जगह सुरक्षा व्यवस्था कर पाना वन महकमे के लिए भी एक बड़ी परेशानी का सबब बनता है। हालांकि प्रयास तो होते हैं, लेकिन जो प्रयास है वो नाकाफी है। अगर हाथियों को एक स्थान पर रोका जाता है तो वो इतना बुद्धिमान जानवर होता है कि वो उस क्षेत्र को या आदमियों की गतिविधियों को देख के वो स्थान को छोड़कर किसी दूसरे स्थान से घुसता है और ये सिलसिला लगातार जारी है। और इसके लिए जो है जल्दी वन महकमे को कोई कठोर कदम उठाने पड़ेंगे और ग्रामीणों के साथ मिलकर या वन महकमे के जो आला अधिकारी हैं या सरकार है उनको कोई एक ठोस योजना बनाई जानी पड़ेगी, ताकि जो है इस तरह की जो वन्य जीवों के आबादी में घुसने की जो ये बार बार की जो परेशानियां उनसे निपटा जा सके। जी बिल्कुल, तो लगातार ये जो वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। हाथियों के आतंक से किस तरह से दहशत यहाँ के लोगों में है वो भी देखने वाली बात है। और रात भर फसलों को कुचलते हैं ये हाथी और दिन भर यहाँ पर किस तरह से स्थानीय लोगों को परेशानी का एक सामना भी करना पड़ता है। फिलहाल शुक्रिया करेंगे आपका स्वरूप इस तमाम जानकारी के लिए।